दोस्तों आपके मोबाइल में कोई वीडियो देखते हैं, कोई फ़ोन बात, कोई भी आपका जैसे मोबाइल में कोई भी अगर कॉल आता है या कुछ भी, अगर कोई भी वीडियो देखते हैं, कोई भी एप्लीकेशन खोलते हैं तो उसमें क्या होता है कि आपके मोबाइल में कोई भी आवाज़ आपको नहीं देता है। आपका जो साउंड है वो साउंड ही ऑफ हो गया, बंद हो गया है। उसमें कोई भी आपका आवाज़ नहीं सुनाई दे रहा है, आपके मोबाइल में आवाज़ नहीं सुनाई दे रहा है। तो इस प्रॉब्लम को आप सॉल्व कैसे करेंगे इस वीडियो में यही बताने वाला हूँ। तो दोस्तों इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए सबसे पहले अपने मोबाइल में जो सेटिंग ऐप है, इस सेटिंग ऐप को ओपन करना है। तो सबसे पहले अपना मैं सेटिंग जो ऐप है, इस सेटिंग ऐप को सबसे पहले मैं ओपन कर लेता हूँ। जैसे सेटिंग ऐप को ओपन करने के तो सबसे पहले आपको करना है यहाँ पर आना है और यहाँ पर आपको साउंड वाइब्रेशन का ऑप्शन दिखाई दे रहा है। साउंड वाइब्रेशन पर आपको सिंपल से एक बार क्लिक करना है। जैसे इस साउंड वाइब्रेशन पर आप क्लिक करेंगे उसके बाद में यहाँ पर इस तरह का इंटरफेस आएगा। तो सबसे पहले क्या करना है कि आपको जो ये तीनों दिखाई दे रही है, यहाँ पर कॉल, अलार्म और म्यूजिक, तीनों को आपको यहाँ से कम बेस यहाँ से आपको बढ़ा देना है, यहाँ से कम करना है या बढ़ा देना है। इस तरह आपको तीनों को थोड़ा थोड़ा करके आपको यहाँ पर सही से बढ़ा भी देना है दोस्तों, और यहाँ पर थोड़ा थोड़ा एडिट करके तीनों को यहाँ से सेम करके आपको बढ़ा देना है। उसके बाद में दोस्तों क्या करना है, यहाँ पर सबसे पहले आपको नीचे देखना है कि आपका पूरा सही है, इसमें कुछ भी आपको छेड़छाड़ ज़्यादा नहीं करना है। जो भी आप उसका ऑफ ऑन इसी तरह आपको सेम रहने देना है। उसके बाद में क्या करना है, सबसे यहाँ पर कुछ भी नहीं करना है। फिर से आपको ऊपर देख लेना है कि आप तीनों, और यहाँ पर आपको सबसे यहाँ पर देख लेना है साइलेंट लिखा है, साइलेंट पर यहाँ पर क्लिक करके जैसे यहाँ पर क्लिक करोगे तो यहाँ पर इसका रेगुलर यहाँ पर रहने देना है। इसमें कोई साइलेंट ये नहीं करना है, सिर्फ यहाँ पर आपको रेगुलर ही रहने देना है। उसके बाद में फिर से आपको बैक आ जाना है और यहाँ पर आपको पूरा यहाँ पर तीनों देख लेना है और यहाँ पर कुछ भी नहीं करना है। इसे आपको मोबाइल को फिर से पूरा कट करके और मोबाइल को ऑफ करना है, मोबाइल को आपको स्विच ऑफ करना है। 2 मिनट 5 मिनट के लिए आपको मोबाइल को स्विच ऑफ करना है। तो फिर से क्या करना है, सबको यहाँ से आपको कट करके पूरा बैक आ जाना है। जैसे यहाँ पर सबसे पहले यहाँ पर कट करके और आपका बैक आ जाता है और आप साइड वाले बटन को दबाकर इस मोबाइल को आपको ऑफ कर देना है। कुछ देर के लिए 5 मिनट 10 मिनट के लिए आपको मोबाइल को यहाँ पर ऑफ कर देना है। यहाँ पर ऑफ पर क्लिक करना है और ऑफ पर क्लिक करने के बाद कैसे क्या करना है, मोबाइल को स्विच ऑफ कर देना है। थोड़ी देर के 2 मिनट 5 मिनट के लिए आपको मोबाइल को स्विच ऑफ करके और फिर से आपको इसे ओपन करना है। तो मोबाइल को सबसे पहले क्या करना है, यहाँ पर ऑफ पर क्लिक करके और मोबाइल का आपको स्विच ऑफ कर देना है। और स्विच ऑफ करने के बाद 5 मिनट बाद इसे फिर से आपको ओपन करना है। तो मैं फिर से इसे 5 मिनट बाद ओपन किया दोस्तों। तो उसके बाद क्या करना है, यहाँ पर फिर से आपको लाइव प्रूफ आप देख सकते हो। कोई भी हमने वीडियो यूट्यूब जैसे ओपन किया और यूट्यूब पर भी कोई भी वीडियो पर मैंने क्लिक किया इस वीडियो को देखने के लिए, तो इसमें लाइव प्रूफ यहाँ पर कोई भी वीडियो को देखने के लिए, तो फिर से इस आवाज़ सुन सकते हो। इस वीडियो में दोस्तों आवाज़ है कि नहीं, मेरा सुनाई दे रहा है कि नहीं। लोग मजाक समझते हैं। 1 लाख 2 लाख ऐसे करके अर्निंग कर लेता हूँ क्रिकेट के वीडियो क्रिकेट के। ठीक 3 दिन में वायरल हुआ था, 5वां दिन हमने मोनेटाइज किया था, 5 दिन में मोनेटाइज कर दिया था। तो दोस्तों इस वीडियो में आप लाइव प्रूफ यहाँ पर आवाज़ मैंने आपको सुनाकर यहाँ पर बता दिया कि अगर आपका प्रॉब्लम आपको सॉल्व हो गया हो, साउंड प्रॉब्लम आपका आवाज़ भी, अगर आवाज़ का प्रॉब्लम आपका सॉल्व हो गया हो तो दोस्तों अभी अब तक हमारे वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टाटा बाय बाय।